हाँ जी, पब्लिक एनफील्ड वर्क्स करवाया जी। ये 2008 मॉडल मोटरसाइकिल जगदीश भाजी होना ने रेडी करवाया अपने बेटे वास्ते। अपने बेटे नूं बर्थडे का गिफ्ट दिता है। फरीदकोट भेजण जा रहे हैं जी। एंड भाई साहब हुणी USA दे विच गुरुद्वारा साहब दे विच भाई साहबान की सेवा निभा रहे हैं। भाई जी हुणां दी चॉइस के अकॉर्डिंग मोटरसाइकिल रेडी किया है एंड एज अ बर्थडे गिफ्ट जा रहा जी। थैंक यू।